फार्मेसी काउंसिल चूंटणी में बैलेट पेपर ने चोरी की घटना सामने आई। अमदावाद महिला फार्मास्टिट घरे थी, जयरे घरे न था त्यार दरमियान बैलेट पेपर की चोरी थी। महिला की गैरहाजरी में अजाण्या इसमे पुत्र ने कहू कि हूँ फार्मसी काउंसिल में आऊ छू અને તેમ કહીને પેપરને ચોરી ગયા। આ ઘટનાને પગલે હવે ચૂંટણીમાં ગેરરીતિઓ થવાની સંભાવનાઓ સેવાઈ રહી છે। જો કે આ ઘટનામાં બેલેટ ચૂંટણી અધિકારીએ પણ ભેદી મૌન સેવ્યું છે। ગાંધીનગરમાં કોંગ્રેસ દ્વારા રાજ્યપાલને મહિલા અનામત બિલ મુદ્દે રજૂઆત કરવામાં આવી છે। આ દરમિયાન કોંગ્રેસ નેતા અમિત નાયક સાથે ઓબીસીના ચેરમેન ઘનશ્યામ ગઢવી પણ હાજર રહ્યા। તેમણે કહ્યું છે કે લોકસભામાં જે મહિલા અનામત બિલ રજૂ કરવામાં આવ્યું છે તેમાં એસસી એસટી અને ઓબીસી મહિલાઓ સાથે અન્યાય થયો છે। ગુજરાત વિધાનસભાની ચૂંટણીમાં ભાજપે 182 બેઠકમાંથી 156 બેઠકો જીતી છે। જો કે ભાજપ વિધાનસભામાં તમામ 182 બેઠકો ન જીતી શક્યું હોવાનું प्रदेश भाजप प्रमुख सी आर पाटिल जणाव्यु अने अफसोस व्यक्त कर्यो। तेओए सूरत खाते आयोजित एक कार्यक्रम में महत्वपूर्ण निवेदन आप्यु अने कह्यु हतु के 182 सीटों जीतवानी हती, परंतु मात्र 156 जेटली सीटों पर ज जीत मेळवी, तो जेनो खूब ज अफसोस छे अने तेज कारण छे के आजे पण फूलोनो हार तेओ नथी पहेरता। સુરતમાં કોંગ્રેસના નેતા ભરતસિંહ સોલંકીએ સી આર પાટિલ પર પ્રહાર કર્યા હતા। તેમણે કહ્યું છે કે સી આર પાટિલ દેશનું નેતૃત્વ નથી કરતા અને માત્ર ગુજરાતની જ વાત કરી શકે છે। સાથે એમ પણ કહ્યું હતું કે આ વર્ષે ચૂંટણીમાં ઇન્ડિયા ગઠબંધન અને ભારત જીતવાનું છે। પ્રજાના મૂળભૂત પ્રશ્નો, મોંઘવારી, બેરોજગારી જેવી સમસ્યાઓ છે તેને ઉકેલવામાં ભાજપ નિષ્ફળ સાબિત થઈ છે। ભાજપને માત્ર ચૂંટણી જીતવામાં જ રસ છે। સત્તાનો ઉપયોગ અને પોતાના સ્વાર્થ માટે લોકોનો ઉપયોગ કરવાનું કામ ભાજપ કરે છે। કેન્દ્રીય મંત્રી પરસોત્તમ રૂપાલા ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે અમરેલીમાં આવેલા ખાદી ભંડાર પહોંચ્યા હતા। દરમિયાન તેમની સાથે વિધાનસભાના નાયક દંડક કૌશિક વેકરિયા પણ ઉપસ્થિત રહ્યા। આ દરમિયાન તેમણે ગાંધીજીને વંદન કરીને ફૂલહાર કર્યા। તેમણે કહ્યું કે ગાંધીજીને સ્વચ્છતા અને સ્વતંત્રતા સૌથી પ્રિય હતું અને વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીએ ગાંધીજીને સ્વચ્છતાની દુનિયા ફલક પર લઈ જવાનું કામ કર્યું છે। રાષ્ટ્રપિતા મહાત્મા ગાંધીના જન્મસ્થળ પોરબંદરમાં પણ બાપુના જન્મદિવસ પર સર્વધર્મ પ્રાર્થના યોજવામાં આવી, જેમાં સીએમ ભૂપેન્દ્ર પટેલ સહિત રાજકીય નેતાઓ સામેલ થયા। બાપુના જન્મસ્થળ કીર્તિ મંદિરમાં સર્વધર્મ પ્રાર્થનામાં રાજ્યસભાના સાંસદ રામ મોકરિયા, સાંસદ રમેશ ધડુ, કુંવરજી બાબડિયા તેમજ વિદ્યાર્થીઓ અને સ્થાનિક આગેવાનો સામેલ થયા હતા। આજે ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે અમદાવાદના ગાંધી આશ્રમ ખાતે સર્વધર્મ પ્રાર્થના યોજવામાં આવી। આ પ્રાર્થના સભામાં હિન્દુ, મુસ્લિમ, શીખ, ઈસાઈ તેમજ દરેક ધર્મના લોકો જોડાયા। પ્રાર્થના સભામાં મુંબઈથી મણિભવન ગાંધી સંગ્રહાલયમાંથી પ્રમુખ ઉષાબહેન ઠક્કર પણ આ પ્રાર્થના સભામાં ઉપસ્થિત રહ્યા હતા। મહત્વનું છે કે ગાંધીજી સર્વધર્મ સંભાવમાં માનતા હતા। અમદાવાદમાં આવેલ મહાત્મા ગાંધી વિહાર મંદિરમાં એક સમયે ગાંધી બાપુ રાત્રિ શાળા ચલાવતા હતા। ગાંધીજીની યાદમાં બિલ્ડિંગ પાસેના ચોકને મહાત્મા ગાંધી સ્મૃતિ ચોક નામ આપવામાં આવ્યું છે, પરંતુ હવે આ ચોકની દુર્દશા જોવા મળી છે। બિલ્ડિંગ તો જર્જરિત છે જ, પણ તેની સાથે ચોક પાસેના રસ્તાઓની હાલત પણ અત્યંત દયનીય છે। મહાત્મા ગાંધી અને લાલ બહાદુર શાસ્ત્રીની જન્મજયંતિ નિમિત્તે અમદાવાદના કોંગ્રેસ ભવન ખાતે પુષ્પાંજલિ કાર્યક્રમ યોજવામાં આવ્યો। આ કાર્યક્રમમાં કોંગ્રેસના નેતાઓ સહિત કાર્યકર્તાઓ હાજર રહ્યા। ગાંધીવાદી વિચારધારા ધરાવતા કોંગ્રેસના સિનિયર નેતા બાલુભાઈ પટેલના હસ્તે પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરવામાં આવી, જેમાં તેઓ મહાત્મા ગાંધીના સ્મરણને યાદ કરતા કહ્યું કે જો તે રાષ્ટ્રપતિ બન્યા છે, પિતા બન્યા છે, તો સમગ્ર ભારતમાં દારૂબંધી લગાવી જોઈએ। ગાંધી વિચારો વર્તમાનમાં પણ પ્રાસંગિક તેમજ મહત્વના છે। ઝૂંપડપટ્ટીમાં રહેતા બાળકોને શિક્ષણની સાથે સાથે ગાંધીજીના વિચારોનું પણ જ્ઞાન આપવામાં આવે છે। ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે સંસ્થા દ્વારા આ વર્ષે એક ક્વિઝ કોમ્પિટિશનનું પણ આયોજન કરવામાં આવ્યું। બાળકોને ગાંધીજી વિશે સવાલ કરવામાં આવ્યા તેમજ બાળકોએ તેમના જવાબ આપ્યા। સુરેન્દ્રનગર ખાતે
एमएल दोषी स्त्री बुनियादी अध्यापक मंदिर विद्यार्थी सुरेन्द्रनगर बस स्टेशन में सफाई अभियान हाथ धरी गांधी जयंती उजवणी करी। साथ ज बस स्टेण्ड में महात्मा गांधी ने याद कर भजन कार्यक्रम योजना आयो। विद्यार्थी द्वारा बापू ने श्रद्धांजलि अर्पण कर बे मिनिट न मौन पाड़। आ दरमियान बस स्टेशन स्टाफ सफाई अभियान में जोड़ाया। अमरेली में महात्मा गांधी की जन्म जयंती कांग्रेस पूर्व सांसद बिरजी ठुम्बर सहित कांग्रेस नेताओं गांधी वंदन कार्यक्रम योजियो। आ महात्मा गांधी ने प्रतिमा ने फूलहार कर गांधीजी और लाल बहादुर शास्त्री ने जय बोलावी। उपरांत कांग्रेस नेताओं मिशन ब्रॉडगेज उपवास करना लोगों की मुलाकात ली थी। भारत ने सत्य और अहिंसा मार्गे आजादी अपावनार महात्मा गांधी की आज जन्म जयंती है। आ अवसरे नवसारी दांडी स्मारक खाते श्रद्धांजलि अर्पण करवामां आवी, जेमां जिला पंचायत प्रमुख परेश देसाई तेमज अन्य महानुभाव द्वारा बापू ने सूरत की आंटी पहरावे वंदन करवामां आव्या। त्यारबाद जाणीता गायक प्रहर अने गार्गी वोरा द्वारा महात्मा विचारों आधारित भजनों रजू करवामां आव्या। नड़ियाद में कांग्रेस शहर प्रमुख हार्दिक भट्टे गांधी जयंती निमित्ते गांधी बापू ने सूरत की आंटी पहरावी थी और भावसभर वंदन कर पुष्पांजलि अर्पण करी। आ दरमियान तेमणे गंदकी ने पगले कोर्पोरेशन सामे रोष ठालव्यो। तेमणे कह्युं के नड़ियाद शहर में बारे मास गंदकी रहे छे। वधुमां तेमणे उमेर्युं के कैबिनेट मंत्री देवसिंह चौहान नड़ियादना होवा छतां क्यारे गंदकी विषे ताग मेळव्यो नथी। वेरावल खाते राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघे ओपीएस माटे तालुका शाला नंबर एक माथी टावर चौक वेरावल सुधी पदयात्रा योजी हती। आ पदयात्रा में बहोळी संख्या में कर्मचारी जोड़ाया। कर्मचारी द्वारा ओपीएस ने एक ज मांग करवामां आवी छे अने ज्यां सुधी आ मांग पूर्ण नहीं थाय त्यां सुधी आंदोलन चालू राखवानी चीमकी उच्चारी छे। जूनी पेन्शन योजना लागू करवामां आवे ते माटे राष्ट्रीय शिक्षक महासंघ द्वारा अमदावादना इनकम टेक्स खाते गांधी चिंधिया मार्गे आंदोलन करवामां आव्युं, जेमां 300 वधु शिक्षकोए भाग लीधो। शिक्षकोए गांधीजीनी प्रतिमाने सूतनी आंटी पहेरावी ग्रेड पे शिक्षण जगतना पड़ता प्रश्नों सहित जूनी पेन्शन योजनानी मांग करी। तो बाजू बनासकांठाना पालनपुरमां पण जूनी पेन्शन योजनानी मांगणीने लईने शिक्षकों द्वारा आंदोलन करवामां आव्युं। महत्वनुं छे के शिक्षकों द्वारा विविध मांगणीओने पगले लांबा समयथी विरोध करवामां आवी रह्यो छे, जेने पगले आजे गांधी जयंतीना दिवसे शिक्षकोए गांधी चिंधिया मार्गे आंदोलननी शरूआत करी अने रेली योजीने जूनी पेन्शन योजनानी मांग करी हती। जूनागढ़मां गांधी जयंतीए राष्ट्रीय संयुक्त टैक्सिक महासंघे पेन्शन योजना सहित पड़ता प्रश्नों मामले गांधी चिंधिया मार्गे आंदोलन की चीमकी उच्चारी है। जिला राष्ट्रीय शैक्षिक संघे गांधी चौक खाते गांधीजी प्रतिमा ने सूतर की आंटी पहरावी आंदोलन की चीमकी उच्चारी। शिक्षक सहित कर्मचारी घना वर्षो थी सरकार ने आ मुद्दे रजूआत कर रहा है। अमदावादमां एमसीना हेल्थ टेक्निकल स्टाफ दाणापीठ खाते विविध मांगणीओने पगले हड़ताल पर उतर्या हता। महत्वनुं छे के एमसीना कर्मचारीओ ग्रेड पे वधारा अने ट्रांसपोर्ट अलवांस सहितनी 11 मांगणीओ लांबा समयथी करी रह्या छे। मोटी संख्यामां कर्मचारीओ हड़ताल पर उतर्या हता। जूनागढ़ना जोशीपरा अंडरब्रिज में वगर चौमासे पानी भराई जाता लोगों ने भारे हालाकी वेठवानो वारो आव्यो। शहरना जोशीपराना अंडरब्रिज में पानी भराई जवानो मुख्य कारण आसपासना विस्तारों में आवता पानी ने उकेलवा माटे मोटर सवारना समय बंद थई जता भरावो थयो हतो, जेने कारणे त्यांथी पसार थता वाहन चालकोने हालाकी वेठवानो वारो आव्यो। केशोद अंडरब्रिजना कारणे चार चौक बंद थता व्यापारी त्राहीमाम पुकारे उठ्या हता। चार चौक मेन रस्तो बंद थता शहर में ठेर ठेर जगह ट्राफिक जामना दृश्य पण जोवा मळ्या। शहरना पटेल मिल रोड पर व्यापारीए तूरनी डमरी उठता रस्ता पर चक्काजाम कर्यो। व्यापारीओनी रजूआतने पगले पोलीस पण घटनास्थळे पहोंची हती अने ट्राफिक खुल्लो मूकवानी तजवीज हाथ धरी हती।
अमदावाद में गांधी आश्रम खाते फिक्स पगार कर्मचारी द्वारा विरोध प्रदर्शन कर सरकार ने फिक्स पगार ने नीति थी शोषण थत हो कर्मचारी द्वारा आक्षेप कर कर्मचारी कहूं कि जो गांधीजी होत तो आ प्रकार ने शोषणवाड़ी नीति अमल न थवा दीदो होत। अरवलीना मोड़सा में माजूम डेम में विस्थापितों की जमीन विवाद मुद्दे मोटी संख्या में स्थानिकों एकत्रित था। जमीन विवाद में न्याय की मांग साथ गांधी जयंती निमित्ते जल समाधि लेवानी पण चीमकी उच्चारी जेने पगले माजूम डेम पास डीवायएसपी सहित पुलिस काफलो और फायर रेस्क्यू टीम पण तैनात करवामां आवी हती। 400 थी वधु लोको जल समाधि लेता होवानी 5 दिवस पूर्व चीमकी उच्चारी हती। अमरेली जिले में रेलवे द्वारा ब्रॉडगेज लाइन पूरती सुविधा आपवामां आवी नथी जेने लईने मिशन ब्रॉडगेज अमरेली द्वारा गांधीजीनिया मार्गे राज कमल चौक में नागरिकों द्वारा एक दिवस प्रत्येक उपवास शुरू करवामां आव्या। त्यारे जोवानुं रह्युं के आवनारा दिवसों में अमरेली जिला ने ब्रॉडगेज रेलवे लाइन मळे छे के नहीं। पालनपुर तालुका मलुसना गामे खेडूतोए नवी रेलवे लाइनु काम अटकाव्युं हतुं। खेडूतोनुं कहेवुं छे के जो नवी रेलवे लाइन नाखवामां आवशे तो खेडूतोने गामडामां जवा माटे रस्तो नहीं रहे। खेडूतोने पशुपालन बीमारी समय अने चालवामां मुश्किली थशे जेना पगले खेडूतो द्वारा विरोध नोंधावामां आव्यो छे। राजकोट शहर पुलिस अने बेंग युनाइटेड संयुक्त उपक्रमे साइक्लोननुं आयोजन करवामां आव्युं जेमां नशामुक्त राजकोट बनावा गांधी चिंतिया मार्गे गांधीजी की जन्म जयंती दिवसे युवा वर्ग माटे जागृति लावा माटे अभियान योजवामां आव्युं जेमां साइक्लोथोननुं महात्मा गांधी म्यूजियमथी शुरू करवामां आव्युं अने बहुमाळे सर्कल सुधी आ रेली योजवामां आवी। तमाम साइकल पर से टू नो ड्रग्सना बेनरो साथे निकळ्या हता। राजकोटना मेयर नैनाबेन पडडिया अने पुलिस कमिश्नर राजू भार्गवे पण आ रेलीमां भाग लीधो। सरदार सरोवर डेम की सपाटी हाल स्थिर है। हाल उपरवास में 47,328 क्यूसेक पानी की आवक थी जेथी नर्मदा डेम की जलसपाटी 138.6 मीटर नोधाई है। जो कि महत्तम सपाटी 138.68 मीटर है। हाल नर्मदा डेमना तमाम गेट बंद कर देवामां आव्या छे। सतत 16 दिवस नर्मदा खुली रही थी जे हवे बंद थता डाउन स्ट्रीम दृश्य सामे आव्या। राजकोट में गरबा रमता रमता युवकों ने हार्ट एटेक आवानी घटनाओं में वधारो थयो छे। तेने लईने आ वखते नवरात्रि पूर्वे गरबा आयोजकों पण सतर्क बन्या छे। गरबाना आयोजकों छे ते आयोजन दरमियान जो कोई हार्ट एटेक आवे तो तात्कालिक सारवार मळी रहे ते माटे निष्णांत डॉक्टर अने एम्ब्युलेंसनी सेवा उपलब्ध करावशे। तेमज कोई ने हार्ट एटेक आवे तो तात्कालिक सारवार गरबा ग्राउंड में ज मळी रहे ते प्रकारनी व्यवस्था करवामां आवशे। नवरात्रि ने हवे गणतरी दिवसों बाकी है जेने लईने गरबा आयोजकों द्वारा तड़ामार तैयारी करवामां आवी रही है। त्यारे सौराष्ट्रनु पवित्र यात्राधाम खोडलधाम बेनर हेठळ राजकोट सहित समग्र गुजरातभर में 35 जग्याओ पर अर्वाचीन रासोत्सवनु आयोजन करवामां आव्युं छे जेमां खेलैयाओने कोईपण जातनी मुश्किली न पड़े ते माटे तमाम आयोजन स्तर पर मेडिकल इमरजन्सी सहित 108 नी टीम स्टेन्डबाय राखवामां आवशे। अमदावादना सेटेलाइट विस्तार में युवतियों पहरवेश ने लईने स्थानिकों अने पीजीनी युवती वच्चे तकरार थई हती अने त्यांना सीसीटीवी फूटेज सामे आव्या छे। सेटेलाइट विस्तार ने शिवरंजनी सोसायटी में पीजी में रहती युवतियों अने स्थानिक वच्चे पहरवेश अंगे तकरार थई हती। पीजी में रहती युवती छे तेमणे मार मार्यानो स्थानिकोए आक्षेप कर्यो छे। सूरतना अठवा विस्तार में पैसा बाबते एक किशोर की हत्या करवामां आवी। 17 वर्षीय मानिया रजाऊ हुसेन नामनो किशोर रात्रे मित्रों साथे चा पीवा गयो हतो। ते दरमियान अजाण्य शख्सोए आवी किशोर पर हथियार वडे हुमलो कर्यो। आ हत्यानी समग्र घटना सीसीटीवी में कैद थता पुलिसे फूटेजना आधारे आरोपीनी धरपकड़ करी आगळनी कार्यवाही हाथ धरी छे।